हेलो फ्रेंड्स, इंजन जैसे स्टार्ट करते हो एक हमिंग की नॉइज आती है, गूंजने जैसी आवाज होती है। कहीं मूर्ख मत बनना, फालतू पैसे मत दे बैठना। कहां से प्रॉब्लम होती है, सोल्यूशन क्या होता है, दोनों बताऊंगा। प्लीज यहाँ पे लाइक पहले जरूर कर देना। देखो, उसके लिए सबसे पहला काम करना पड़ता है, आपकी वी बेल्ट को उतारना पड़ता है। वी बेल्ट को मैंने उतारा, टेंशनर को लॉक कर दिया। अब वो हमिंग नॉइज कहाँ की होती है, वो होती है टेंशनर पुली की। कई बार तो ये टेंशनर वाली पुली है, इसका बेरिंग कटता है, इसकी वजह से आवाज आती है। कई बार दूसरा वाला बेरिंग होगा, ये कटेगा तब भी आवाज आएगी। एसी कंप्रेसर का बेरिंग खराब होगा तब भी वो आवाज आएगी। और इन सारी पुली को चेक करने के लिए पहले बेल्ट को उतार लेना पड़ता है और फिर अपने हाथ से इसको घुमा के चेक कर लिया जाएगा। आवाज जिस किसी भी एक पुली में होगी पता लग जाएगी, बेरिंग चेंज हो जाएगा। और एक चीज और रहती है, वो भी दिखा देता हूँ। इसी वी बेल्ट के साथ जुड़ा होता है हमारा ये ऑल्टरनेटर। कई बार इस ऑल्टरनेटर का बेरिंग खराब हो जाता है तो ये भी आवाज करता है। इसको भी आप अलग से घुमा के चेक कर सकते हो। तो जहां कहीं की आवाज होगी आप एक्यूरेट पकड़ लोगे, कोई भी मूर्ख नहीं बना पाएगा। पैसे बचाओगे वो अलग।